नमस्कार। आज हम इस वीडियो में जानेंगे जंगली जानवरों के नाम इंग्लिश में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला है टाइगर, TIGER, टाइगर। टाइगर मतलब बाघ। एलिफेंट, ELEPHANT, एलिफेंट। एलिफेंट मतलब हाथी। कैमल, CAMEL, कैमल मतलब ऊंट। लायन, LION, लायन मतलब शेर। चीता, CHEETAH, चीता मतलब चीता। जिराफ, GIRAFFE, जिराफ मतलब जिराफ। वुल्फ, WOLF, वुल्फ मतलब भेड़िया। कंगारू, KANGAROO, कंगारू मतलब कंगारू। डियर, DEER, डियर मतलब हिरण। जेब्रा, ZEBRA, जेब्रा मतलब जेब्रा। रेनडियर, REINDEER, रेनडियर मतलब बारहसिंगा। रिनोसेरस, RHINOCEROS, रिनोसेरस। रिनोसेरस मतलब गैंडा। बोर, BOAR, बोर मतलब सुअर। बिसन, BISON, बिसन मतलब जंगली सांड। लियोपार्ड, LEOPARD, लियोपार्ड मतलब तेंदुआ। फॉक्स, FOX, फॉक्स मतलब लोमड़ी। बियर, BEAR, बियर मतलब भालू। पांडा, PANDA, पांडा मतलब पांडा। गोरिल्ला, GORILLA, गोरिल्ला मतलब वनमानुष। चिंपैंजी, CHIMPANZEE, चिंपैंजी मतलब चिंपांजी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही इंग्लिश की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।